आपको आज हम दिखा रहे हैं कि बाइक का जो टायर पंचर हो जाए वो किस तरह से लगाया जाता है। ये पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में हम दिखा रहे हैं। ये टायर ट्यूब जो है ये निकाली है। ये जावेद साहब पुराना है ना, बोला अक्सर मेरी तेरी दुकान पे भी देता है यार, ये हवा डाल के टायर को चेक किया जा रहा है। यहाँ से पंचर है, जहाँ पंचर है वहाँ पे निशान लगाया जा रहा है। ये ना यहाँ से हवा इसकी लीक हो रही है, शायद ट्यूब जो है ना वो वीक हो चुकी है। अभी इसको पंचर लगाया जाएगा। ये हवा जो डाली थी वो निकाली जा रही है ताकि इसको प्रॉपर इसको पंचर लगाया जाए। इंफॉर्म किया जा रहा है कि जो चेक करने से जो ट्यूब गीली हो गई थी वो सूख की जाएगी और जो पंचर है वो वाज़ेह तौर पे सामने नज़र आ जाएगा। हीट दी जा रही है ताकि ये यहाँ से ये इसके साथ पेस्ट हो जाए। ये तकरीबन अभी ये कितना टाइम तक रहेगा? 5 मिनट। 5 मिनट तक ये इसको जो है ना इसी जो इस्त्री कह सकते हैं जिसके साथ इसको गर्म किया जा रहा है। बाइक का पंचर लगाना आसान है या गाड़ी का? गाड़ी कौन सा कार गाड़ी? हाँ, बाइक का आसान। बाइक का आसान है। कितना टाइम लगता है एक टायर को पंचर लगाने में, खोलने में और बना के लगाने में? 15 मिनट, 10-15 ज़्यादा। अच्छा, अच्छा ये देखिए अभी ये पंचर जो है इसको लगा दिया गया है और ये अब इसको आयरन से बाहर निकाला जा रहा है और ये काफ़ी हीट इसके ये शायद अभी कुछ रहता है जिसकी वजह से दोबारा से इन्होंने इसको गर्म करने के लिए लगा दिया है। अब ये इसको खोला जा रहा है और ये शायद अब ये हो चुका है। अब ये ट्यूब को ठंडा करने के लिए पानी में ताकि ये ठंडी हो जाए। अब इस ट्यूब को दोबारा से व्हील में डाल के पैक किया जा रहा है। देखें पहले पंचर लगाने के लिए खुला था, अब पंचर लगाने के बाद इसको दोबारा से व्हील के अंदर ये इन्होंने बिल्कुल पैक कर दिया है और इसमें अब ये हवा डालेंगे ताकि व्हील अपनी असल पोजीशन में वापस आ जाए। ये
ये हम हवा डाल रहे हैं। ये पंचर लग चुका है और अब ये दोबारा बाइक के साथ टायर को फिट कर रहे हैं। ये टायर फिट किया जा रहा है गाड़ी के साथ। अब ये पंचर लगने के बाद बाइक के साथ टायर फिट कर दिया गया है। ये मुकम्मल प्रोसेस हमने आपको दिखाया। जो आप इजीली पंचर ख़ुद भी लगाना चाहें, अगर आपके पास इक्विपमेंट्स मौजूद हैं तो आप ख़ुद भी पंचर लगा सकते हैं।